ये है कोल्ड इन्फेक्शन। कभी आपके कबूतरों में सर्दी, खांसी, नज़ला, जुखाम, गले में रेशा, कफ हो रहा है तो भाई आप ये दवा इस्तेमाल करें। बहुत अच्छा इस दवा का रिज़ल्ट आ रहा है। आप सुबह देंगे शाम तक कि आपको असर दिखना स्टार्ट हो जाएगा। अब आपको ये दवा चाहिए तो ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है भाई। मुझसे कांटेक्ट करने के लिए आपको व्हाट्सअप पे रिकॉर्डिंग और मैसेज करें और अपने कबूतर की केयर करें, संभाल करें भाई। अल्लाह हाफिज़।